एक किचन गार्डनर के लिए गेंदा उगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये बीमारी पैदा करने वाले कीट पतंगों को दूर रखता है और मधुमक्खियों को अट्रैक्ट करता है। गेंदे का पौधा उगाने के लिए आप पुराना सूखा हुआ गेंदे का फूल लीजिए और उसके बीजों को कलेक्ट कर लीजिए। अब इन बीजों को आप किसी छोटे पॉट में लगा दीजिए। लगभग 10 दिनों में आपकी सीडलिंग तैयार हो जाएगी। एक सॉइल मिक्स जिसमें 70% गार्डन सॉइल है, 20% कॉम्पोस्ट और 10% कोकोपीट, ऐसी मिट्टी में आप इस सीडलिंग को ट्रांसप्लांट कीजिए। जब ये सीडलिंग 7-8 इंच की हो जाए तब आप टॉप को पिंच कर दीजिए ताकि पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा साइड ब्रांचेस आए। फूल के हर पौधे की तरह गेंदे को भी आप फुल सनलाइट में रखिए और बेहतर ग्रोथ के लिए ज़रूरत के हिसाब से पानी दें और स्पेंट फ्लावर्स को डेड हेड करना ना भूलें।